ऑल राइट गाइज व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ आदित्य और आप देख रहे हैं देसी भाई के व्लॉग्स। और आज का वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए स्पेशल भाई। 3 हायाबुसा। मेरे को बहुत ज़्यादा इंस्टाग्राम पे मैसेजेस आए, कमेंट सेक्शन में भी बताया कि भाई ये बूसा के ऊपर वीडियो बना दो आदि भाई, 3 बूसा इकट्ठी दिखा दो। तो भाई तीनों बूसा की अलग अलग खासियत है। एक है 2019 मॉडल, एक है आई गेस 2009 मॉडल, एक है 2008 मॉडल। जो 2008 वाली मॉडल है वो भाई मतलब ब्लू कलर, मतलब दोनों मतलब तीनों बाइकों का ना मतलब अलग ही लेवल है। तुम सबसे पहले जाके देखो इन बाइक्स के बी रोल और उसके बाद मैं बताऊंगा इन बाइक की डिटेल ये आपको कितने में पड़ने वाली है। बहुत ही अच्छा प्राइस मिल रहा है इन बाइक्स का। अभी तक बहुत डिटेल में मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, अब लेकिन आप लोगों के लिए डिटेल वाइज वीडियोस आने वाली है बहुत जल्दी, तो वो ज़रूर देखना। अभी फिलहाल जाके देखो तुम इन बाइक के बी रोल और वीडियो को करते हैं शुरू। Here we go. I'm invincible. Nobody gonna bring me down. That I'm invincible. Nobody gonna bring me down. सो गाइस फाइनली आप लोगों ने देख ही लिया है तीनों बाइकों की सिनेमैटिक बी रोल और मेरे साथ है सागर भाई। बहुत ज़्यादा टेंशन में लग रहा है, क्या बात है ज़्यादा? नहीं सब पक्का। हाँ। अच्छा तो आज हम डिटेल कर लेते हैं तीनों बाइकों के बारे में थोड़ा सा। सागर भाई डिटेल में आ जाते हैं हम लोग। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिल्वर हायाबुसा की। सिल्वर हायाबुसा 2019 मैन्युफैक्चर्ड है, 19 रजिस्टर्ड है, फर्स्ट ओनर यूपी रजिस्टर्ड है और डॉक्टर ड्रिवन बाइक है और 7000 के अप्रॉक्सीमेट चली हुई है। ठीक है, और अब हम आ जाते हैं गोल्डन हायाबुसा जो कि सबसे सस्ती है। गोल्डन हायाबुसा 2009 मॉडल है, सेकेंड ओनर है और दिल्ली रजिस्टर्ड है बाइक। ठीक है, क्लीन बाइक है, कोई ऐसा एक्सीडेंटल हिस्ट्री कुछ है नहीं और कंपनी से ऑलरेडी चेक होके आई है तो किसी को कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। ठीक है, और इसकी डिमांड तो बता ही सकते हैं सागर भाई? इसकी डिमांड करीबन 775 के आसपास ही कर रहा हूँ, पर ठीक है, डेफिनेटली नेगोशिएबल प्राइस। ठीक है, हाँ, तो मतलब सही बिल्कुल नीट एंड क्लीन बाइक अपने को मिल जाएगी। ये ब्रेम्बो एडिशन है या नॉर्मल है? नॉर्मल एडिशन। ब्रेम्बो एडिशन आया था 2014 में, ठीक है, 13 एंड में। उससे पहले बिल्कुल ये ऐसी नॉर्मल आई है सारी हायाबुसा। ये सेकंड जनरेशन हायाबुसा है, अब आई है थर्ड जनरेशन, ठीक ये है, सेकंड जनरेशन है सारी। ठीक है, इसके बाद हम कर लेते हैं सागर भाई सबसे यूनिक कलर अपने पास जो आया है हायाबुसा का, ब्लू कलर। इसके बारे में थोड़ा सा प्लीज बताओ भाई। पहले तो मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा, ये जो कलर है जैसे इसको हम लिमिटेड नहीं बोल सकते। ये फर्स्ट बाइक है जो इंडिया में आई थी, सुजुकी इंडिया को अलॉट हुई थी, वो बाइक्स हैं। ठीक है, 3500 जेन्युइन चली हुई है। काफ़ी लोगों के कमेंट सेक्शन में मैं देख रहा था, आ रहे हैं बड़े सारे कमेंट कि ये तो मैंने कोलकाता में देख ली, या ये बाइक मैंने बहुत चली हुई देखी है, 20,000 चली हुई थी ये। मैं आपको बता दूँ अभी रिसेंटली ये कंपनी ने सोल्ड आउट करी है सुजुकी इंडिया ने। तो तुमने कहाँ से देख ली ये मुझे कुछ नहीं पता, किसके 20,000 चल गए कुछ नहीं पता। बेसिकली सुजुकी इंडिया को अलॉट हुई थी बाइक, तब से सुजुकी इंडिया के पास ही थी। ठीक है, फिर उन्होंने अभी रीसेल करी है इनको बाइक्स को। काफ़ी सारी उनके पास बाइक्स थी, 2-3 हायाबुसा थी और मेरे पास और भी थी। सागर भाई टोटल कितने कलर होंगे ये वाली बाइक्स के? अराउंड इक्का दुक्का ही कलर होगा ये, अगर होगा भी तो ये कितने किलोमीटर चली हुई है? 3500 यार। ये 3500 ओनली किलोमीटर चली हुई है। और जो भी इस बाइक को लेगा सागर भाई प्राइस क्या रहेगा? यार ये आप फोन करके पूछ ले, मैं आपको बता दूंगा प्राइस। सो गाइज आप लोगों के सामने अभी आप लोगों ने देखा सागर भाई ने आपको सारी डिटेल दे दी है बाइक की। आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। प्राइस ऑन रिक्वेस्ट है एक बाइक का, बाकी 2 बाइक के रेट आपको एक बाइक का रेट बता दिया। ब्लू वाली का थोड़ा सा कॉन्फिडेंशियल है, वो आप कॉल कर लोगे तो वो भी बता ही देंगे। तो अगला वीडियो हमारा BMW के ऊपर होने वाला है सागर भाई। BMW के सब न्यू बाइक्स मैं आपको बता देता हूँ। एक आ रही है 2017 की रोड मास्टर, एक आ रही है 2018 की आपकी बैगर, एक बैगर लिया है BMW बैगर, एक आ रही है 2014 मॉडल स्ट्रीट लाइट। ठीक है, उसके बाद एक आ रही है 2018 मॉडल R1200R BMW का। ठीक है, और ये सब लाइनअप में है। और आपके पास एक आ रही है 2015 मॉडल बॉस एडिशन इंट्रूडर,
और कौन सी ली है मैंने, मेरे को खुद ही भूल गया। मतलब भाई स्टॉक की कमी नहीं होने वाली अपने पास, सागर भाई के पास बहुत सारा स्टॉक आ चुका है वाकई में ही। तो इसकी एक एक करके वीडियोस आने वाली है कंटिन्यू। सबसे अच्छी बाइक जो आ रही है दैट इज कमिंग 2020 फैट बॉय ब्लैक कलर, दैट इज ऑन ओनली 1200 किलोमीटर्स, दिल्ली रजिस्टर्ड, फर्स्ट ओनर। भाई अब तुम देख लो, अगर वो बाइक आती है तो सागर भाई से एक बार क्वेरी कर लेना, क्या पता वो आते ही सेल भी ना हो जाए, कुछ नहीं पता, क्योंकि उसके लिए उसके पीछे बहुत लोग दीवाने हैं उस बाइक के। या फैट बॉय एक लेजेंडरी बाइक है, पर यही रहता है कि रीसेल मार्केट में बहुत रहता है, जैसे बूजा का रीसेल बहुत है, वैसे फैट बॉय का हार्ले में रीसेल बहुत तगड़ा है। सो आई होप आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा गाइस। मिलता हूं आपसे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए टिल देन टेक केयर, लव यू ऑल, अपना प्यार बनाए रखना। थैंक यू सो मच गाइस। प्रीवियस वीडियो को आप लोग काफी सपोर्ट दे रहे हो, इस वीडियो को भी ज्यादा शेयर करना ताकि आपको जितने भी डाउट्स हो वो क्लियर होते जाएं, और अगली वीडियो देखना बहुत ही हाहाकार वाली होने वाली है। So we're like a Memphis. I'll just buy a new watch. Time to make my wrist ring. The zero